दोस्तों टोटल सॉल्यूशन मिलान में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो एक संतोष के रेडियो के ऊपर है। तो ये रेडियो पूरा डेड है, इसको ही रिपेयर करेंगे स्टेप बाय स्टेप। और दोस्तों मेरा वीडियो एकदम लाइव होता है। जब कोई चीज़ मैं रिपेयर करता हूँ तो तुरंत ही खुल के उसका रिपेयर करता हूँ। दोस्तों पहले से हमको पता नहीं रहता है कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिए दोस्तों। तो देखिए मैंने पहले इस कॉर्ड को हम चेक कर लेंगे। तो देखिए 220 वोल्ट तो इसमें आ रहा है, मतलब ये वाला कॉर्ड हमारा जो है सही है। अब इसको हम रेडियो में लगाएंगे। ये देखिए पिछले हिस्से में हम लगा देता हूँ। इसको लगाने के बाद इस स्विच को हम ऑन करेंगे। तो देखिए इसमें कोई भी इंडिकेटर वाला जो लाइट है दोस्तों वो ग्लो नहीं कर रहा है, तो मतलब इसके अंदर कोई प्रॉब्लम है। वायर हमारा सही है। तो इसको हम जल्दी से खोल लेंगे। इसमें 2 स्क्रू लगा हुआ है, बाकी स्क्रू कटा है दोस्तों। तो स्क्रू को खोलने के बाद हम अंदर चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों रेडियो का जो रहता है मैं बता देता हूँ। इसका जो मेन सर्किट है कम ही ख़राब होता है, ना के बराबर। आज तक मैंने 2-1 देखा, उससे ज़्यादा नहीं देखा दोस्तों, क्योंकि लो वोल्टेज में चलता है इसीलिए ये खराब भी कम होता है। तो ये देखिए नेगेटिव वाला हिस्से में हम डीसी पावर सप्लाई से नेगेटिव लगा दिया हूँ 4.5 वोल्ट का, और पॉजिटिव में पॉजिटिव लगा दे रहा हूँ। अभी इसको हम देखेंगे बैटरी से ऑन करके। तो देखिए दोस्तों ये बैटरी से ऑन हो गया। इसमें लाइट तो ग्लो कर रहा है, लेकिन इसका साउंड अच्छा नहीं है। साउंड को भी रिपेयर करेंगे। पहले इसको ऑन कर लेते। तो दोस्तों इसका जो एसी सेक्शन है दोस्तों, एसी सेक्शन में इसका प्रॉब्लम है। तो मैं फिर से इसका जो जैक है दोस्तों एसी वाला वो मैं लगा देता हूँ। अब इसमें एक छोटा सा ट्रांसफार्मर दिख रहा है दोस्तों, जो कि 4.5 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है दोस्तों। मतलब 4.5 वोल्ट का ये ट्रांसफार्मर है। तो ये देखिए इसमें 230 वोल्ट आ रहा है कनेक्टर में। आप ट्रांसफार्मर का इनपुट में देखते हैं वोल्टेज, देखिए इसमें भी 230 आ रहा है, लेकिन देखिए इसका आउटपुट में वोल्टेज नहीं आ रहा है दोस्तों। तो ये ट्रांसफार्मर तो देखने में सही है, अच्छा है, इसमें कोई भी खराबी नहीं दिख रहा है, लेकिन इसका आउटपुट में कोई भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इसका कारण क्या है? ट्रांसफार्मर खराब है, अंदर से जल गया है। तो अंदर से कैसे जलता है दोस्तों वो भी हम ट्रांसफार्मर को खोल के आपके सामने दिखाएंगे, क्योंकि बहुत सारा बंदा जो है परेशान हो जाता है। ट्रांसफार्मर तो सही दिख रहा है और नापने से भी सही दिखाएगा मल्टीमीटर से, लेकिन क्योंकि एल्युमिनियम का बना रहता है अंदर से लूज कॉन्टैक्ट हो जाता है, नहीं तो ये जल जाता है। तो दोस्तों लूज कॉन्टैक्ट होने से उसको आप खोल के रिपेयर कर सकते हो, लेकिन जल जाने से उसको रिपेयर करना नामुमकिन है। उसका कॉइल को बदलना पड़ेगा, या ट्रांसफार्मर को ही बदल दो दोस्तों, उसमें टाइम का बचत हो जाएगा। लेकिन आप लोगों के जानकारी के लिए मैं इस ट्रांसफार्मर को खोल के आपके सामने दिखाऊंगा कि ऐसा प्रॉब्लम आने से क्या दिक्कत होता है दोस्तों, और क्यों ये जल जाता है। ये दोस्तों गर्म हो जाता है, अंदर का जो एसी वोल्टेज आता है उसमें वायर का इंसुलेटर उतना अच्छा नहीं रहता है दोस्तों, क्योंकि एल्युमिनियम का रहता है। तो हीट के कारण ये ट्रांसफार्मर जो है वो जल जाता है। तो इसको हमने खोल लिया है। अभी रेडियो को साइड में कर देते। आप ट्रांसफार्मर को जो है दोस्तों हम इसको खोल लेंगे, पूरा खोल के देखेंगे इसके अंदर जो प्राइमरी कॉइल है वो पूरा जल गया है। तो पहले कंडेंसर और डायोड को हम खोल लेते। तो ये देखिए ऐसे करके ट्विज़र के मदद से हम प्लास्टिक को खोल देते। उसके बाद इसका जो ऊपर में टीना वाला जो ढक्कन है इसको भी हम खोल देंगे। ये देखिए टीना वाला ढक्कन को खोल दिया है। अब दोस्तों स्क्रू ड्राइवर के मदद से इसका जो प्लेट है एक एक करके हम इसका कोर का जो प्लेट है वो उसको हटाएंगे। तो छोटा वाला प्लेट रहता है कुछ, उसके बाद ई टाइप का प्लेट रहता है। सारा प्लेट को हम ऐसे करके खोल देंगे। ये देखिए दोस्तों
अभी इसमें खराबी आपको दिखेगा नहीं, ये सेकेंडरी कॉयल है तो इसमें कोई भी खराबी नहीं दिखेगा। लेकिन इसका कॉयल को हम खोलेंगे अभी, तो देखिए एक बैटरी के ऊपर हम इस कॉयल को लपेट रहे हैं, तो पूरा कॉयल को हमने लपेट दिया है, इसका अंदर का हिस्सा बाहर निकल गया है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा जला हुआ सा दिख रहा है, और ट्विज़र के मदद से इसका पेपर को हम हटाएंगे तो ये देखिए अंदर जो है ये पूरा जल गया है। ये देखिए ये अंदर जो है दोस्तों, ये पूरा जो है कॉयल, जो इसका प्राइमरी कॉयल था वो जल गया है। इसी कारण ये ट्रांसफार्मर ख़राब था, रेडियो चल नहीं रहा था। तो इसके जगह में हम ये देखिए और एक जो कॉपर का ट्रांसफार्मर है दोस्तों, पीके कंपनी का है, ये पीके सेल्स का है। तो मैं यही ट्रांसफार्मर यूज़ करता हूँ दोस्तों 8 साल से। इसका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है, बहुत ही कम ख़राब होता है और सालों साल चलने वाला ट्रांसफार्मर है दोस्तों। तो मैं हर टाइम यही ट्रांसफार्मर यूज़ करता हूँ, दूसरा नहीं यूज़ करता हूँ दोस्तों। तो देखिए इसका जो एसी वाला कनेक्शन है ट्रांसफार्मर का, इनपुट में हम दे देते जहाँ पे 220 वोल्ट इन होगा। उसके बाद इसका आउटपुट का वोल्टेज हम नाप के दिखाएंगे, उसके बाद इसका कनेक्शन करेंगे दोस्तों। और ये देखिए हमने इसका एसी का कनेक्शन कर दिया है। अभी दोस्तों इसका देखिए वोल्टेज मैं नाप के एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए 230 वोल्ट 34 वोल्ट दिखा रहा है। अब आउटपुट का वोल्टेज हम दिखाएंगे तो बिना लोड का देखिए 7 वोल्ट ऐसा कुछ दिखा रहा है। देखिए बिना लोड का ये देखिए 7.5 वोल्ट 7 वोल्ट है, इतना 7-8 वोल्ट दिखा रहा है दोस्तों। तो अभी इसका जो कनेक्शन है दोस्तों, ये कनेक्शन हम कर देंगे। इसका पॉजिटिव जहाँ पे वहाँ पे हम पॉजिटिव लगा देते, और इसका जो बीच वाला पॉइंट है दोस्तों वहाँ पे हम नेगेटिव का वायर लगा देते। अब इसको हम एसी सप्लाई देंगे तो सीरीज में ही इसका कनेक्शन करेंगे। एसी का जो सप्लाई है वो सीरीज में हम हमेशा यूज़ करता हूँ, आप लोग भी कीजिए। तो देखिए मेरा रेडियो जो है ऑन हो गया, लेकिन इसमें कुछ साउंड का प्रॉब्लम है, उतना अच्छा ये नहीं चल रहा है। तो मैंने पहले भी रेडियो का एक वीडियो डाला था दोस्तों, उसमें मैंने बताया था क्या करना पड़ता है, तो वही हम करेंगे। तो ये देखिए गासलेट का ऑयल ले लिया हुआ हमने, तो इसका जो बैंड स्विच है उसके अंदर हम अच्छे से गासलेट का ऑयल देंगे। तो इसमें थोड़ा सा आईएसओ प्रोफाइल मिला के गासलेट का ऑयल देने से ये बहुत ही अच्छा काम करता है। उसके बाद 100-200 बार इसको हिला दीजिए साइड करके दोनों साइड में, तो एकदम स्विच नया जैसा हो जाएगा। और इसके इस स्विच के बैंड स्विच के दोनों तरफ छेद रहता है, वहीं पे छोटा छोटा बॉल रहता है दो दोस्तों, उसमें भी जंग आ जाता है। तो थोड़ा सा हम इसमें सिंथेटिक ग्रीस लेंगे और स्विच के दोनों तरफ हम ऐसे करके लगा देंगे। देखिए तो स्विच जो है दोस्तों एकदम स्मूथ हो जाएगा नया जैसा। क्योंकि इसको चेंज करना तो मुमकिन है, लेकिन बहुत ही दिक्कत वाला परेशान वाला काम है दोस्तों इस स्विच को चेंज करना। आप इस स्विच को चेंज करने जाओगे तो ज़रूर इसका फॉयल उखड़ेगा, बहुत ही सावधानी से करना पड़ेगा। और दोस्तों ये जो गैंग है, गैंग के अंदर भी हम ऑयल देंगे, लेकिन इसमें आईएसओ प्रोफाइल मिला के नहीं देंगे। इसमें हम थोड़ा सा क्या करेंगे, थोड़ा सा गासलेट का ऑयल देंगे। देने के बाद इसमें 4 नाट दिख रहा है दोस्तों, प्लास के मदद से थोड़ा थोड़ा करके इसको टाइट करेंगे। थोड़ा सा ही हम इसको टाइट करेंगे, एक एक नाट को, ज़्यादा नहीं करेंगे, एक एक नाट को। ये देखिए थोड़ा सा हम इस प्लास को पकड़ के नाट को थोड़ा सा टाइट कर देंगे। ये देखिए चारों नाट जो है उसको हम थोड़ा सा टाइट कर देंगे। उसके बाद गैंग को भी थोड़ा टाइम के लिए दोस्तों आगे पीछे घुमाएंगे। इसमें क्या होगा, स्मूथ हो जाएगा, जितना भी रस्ट रहेगा वो चला जाएगा। और दोस्तों आपका चैनल जो है वो एकदम सही से पकड़ में आएगा, आप कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। एक बार आप करके देख सकते हो। हाँ, मैं बहुत साल से ये कर रहा हूँ। अभी ये देखिए ट्रांसफार्मर के ऊपर जो है हमने थोड़ा मास्किंग टेप लगा दिया है स्पीकर के साथ, वो शॉर्ट ना हो पाए। अभी ये देखिए एसी का कनेक्शन हमने लगा दे रहा हूँ।
अब हम देखेंगे इस चैनल को पकड़ के। तो ये देखिए यहीं पे आप चैनल जो पकड़ेगा तो ये इसका जो इंडिकेटर लाइट है दोस्तों, इसको आप फॉलो कीजिए। ये देखिए चैनल अच्छे से आ रहा है। इसका साउंड तो हम नहीं सुना सकेंगे दोस्तों, क्योंकि कोई सॉन्ग चलेगा तो कॉपीराइट क्लेम आ सकता है। तो ये देखिए ये एलईडी को गौर से देखिए दोस्तों, जब चैनल आता है एलईडी अच्छे से ग्लो करता है एक एक चैनल पे। तो ये बिल्कुल बहुत ही अच्छा साउंड दे रहा है, अभी एकदम सही से ठीक हो गया मेरा जो रेडियो था संतोष का। तो आप लोग भी ऐसे रिपेयर कर सकते हो। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। और दोस्तों मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में जाके 319 से ज़्यादा वीडियो दोस्तों है, उसको देख के आप लाभ उठा सकते हो। अब देखिए इस साइड का जो स्क्रू टूटा हुआ है, हम इसमें क्या करेंगे, छोटा सा एक तार ले लेंगे, वायर ले लेंगे दोस्तों, जो कि एक IN4007 का भी लेग हो सकता है या कोई रजिस्टर का लेग हो सकता है। तो उसको आयरन के मदद से हम थोड़ा थोड़ा करके प्लास्टिक को पिघल के अंदर डाल देंगे तो ये बिल्कुल लॉक हो जाएगा। इसमें अगर कोई रेडियो का चारों नाट ख़राब हो जाता है तो आप लोग उसको ऐसे करके लॉक करके यूज़ कर सकते हो दोस्तों। और ये लोग आसानी से आप खोल भी सकते हो रिपेयर करने के टाइम पे। तो ओके, थैंक यू वाचिंग माय वीडियो।